नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की नई वीडियो में। दोस्तों, आज का ये वीडियो बेसिक कंप्यूटर से संबंधित नेक्स्ट वीडियो होने वाला है और इस वीडियो में हम सिर्फ कंप्यूटर के कीबोर्ड की बात करेंगे, चाहे वो लैपटॉप का कीबोर्ड हो या फिर एक्सटर्नल कीबोर्ड हो। कुल मिलाकर ये कीबोर्ड की एक मास्टर क्लास होने वाली है, जिसमें मैं आपको बताऊँगा कीबोर्ड कितने प्रकार के होते हैं और आपको अपनी ज़रूरत के अनुसार कौन सा कीबोर्ड लेना चाहिए। साथ ही आपको मैं बताऊँगा एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड में टोटल कितनी की होती है और उनको कितने भागों में बांटा जाता है। और सबसे इम्पोर्टेंट मैं आपको बताऊंगा कि इन कीज़ का कंप्यूटर में यूज कैसे किया जाता है। हर एक की का यूज मैं आपको प्रैक्टिकली इस कंप्यूटर में करके बताऊंगा कि उसका कंप्यूटर में क्या यूज होता है और कैसे यूज किया जाता है। तो अगर दोस्तों आप भी कीबोर्ड के बारे में बिल्कुल शुरू से सीखना चाहते हो तो इस वीडियो को बिल्कुल शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें। ये वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि इस वीडियो में आपको कीबोर्ड से संबंधित सारी जानकारी दे पाऊँ, ताकि आपको इस रिगार्डिंग कोई दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि कीबोर्ड होता क्या है। तो दोस्तों, कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है जो हमारे द्वारा दिए गए निर्देशों को हमारी भाषा में कंप्यूटर तक पहुंचाता है और कंप्यूटर उन निर्देशों को अपनी भाषा में कन्वर्ट करके उसका रिजल्ट हमें मॉनिटर या स्क्रीन पर दिखाता है। अब अगर बात करें कीबोर्ड के प्रकारों की, तो वैसे तो इसके कई प्रकार हो सकते हैं, जैसे गेमिंग कीबोर्ड, मैजिक कीबोर्ड, न्यूमेरिक कीबोर्ड, वायर्ड कीबोर्ड, वायरलेस कीबोर्ड, ब्लूटूथ कीबोर्ड और भी बहुत से विशेष कीबोर्ड मार्केट में उपलब्ध है। लेकिन मुख्य रूप से कीबोर्ड दो प्रकार के होते हैं, पहला वायर्ड कीबोर्ड और दूसरा वायरलेस कीबोर्ड, जो कि नाम से ही पता चल रहा है। पहला वायर के द्वारा कंप्यूटर से कनेक्ट किया जाता है, जबकि दूसरा ब्लूटूथ के द्वारा कंप्यूटर से कनेक्ट रहता है। अब अगला महत्वपूर्ण सवाल है कि आपको कौन सा कीबोर्ड लेना चाहिए। तो दोस्तों, इसका जवाब है कि आपको QWERTY कीबोर्ड लेना चाहिए, क्योंकि चाहे आपको टाइपिंग सीखनी हो, ऑफिस में काम करना हो या कोई डेटा एंट्री का काम करना हो, लगभग सभी जगह QWERTY लेआउट वाला कीबोर्ड ही यूज होता है। अब इसमें आप अपने बजट के अनुसार वायर्ड या वायरलेस दोनों में से कोई सा भी ले सकते हो, लेकिन लेना आपको QWERTY कीबोर्ड ही है, क्योंकि जब आप कोई टाइपिंग टेस्ट देने जाओगे या किसी ऑफिस में जाओगे तो लगभग सभी जगह आपको QWERTY लेआउट वाला कीबोर्ड ही मिलेगा। तो दोस्तों, अब तक आपने जाना कि कीबोर्ड कितने प्रकार के होते हैं और आपको कौन सा कीबोर्ड लेना है। अब जो कीबोर्ड सामने स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा है, इसी QWERTY कीबोर्ड की मदद से हम हर एक की या बटन के बारे में लाइव प्रैक्टिकल करके देखने वाले हैं कि कौन सा बटन कंप्यूटर में क्या काम आता है। तो दोस्तों, ये एक QWERTY लेआउट वाला कीबोर्ड है, जिसमें अगर टोटल बटनों की बात करें तो इसमें टोटल 104 बटन होते हैं। किसी किसी कीबोर्ड में बटनों की संख्या 104 से कम भी हो सकती है और ज़्यादा भी हो सकती है, लेकिन अधिकतर स्टैंडर्ड कीबोर्ड में 104 बटन ही पाए जाते हैं और आपको 104 ही एग्जाम में लिखना है अगर पूछा जाता है तो। अब दोस्तों, हम बात करेंगे कि इन 104 बटनों को कितने भागों में बांटा गया है। दोस्तों, वैसे तो हर एक बटन अपने आप में यूनिक है, लेकिन अपने अपने काम और उद्देश्य के अनुसार इन बटनों को 5 भागों में बांटा गया है, जो है फंक्शन की, टाइपिंग की, कंट्रोल की, नेविगेशन की, न्यूमेरिक की और यहाँ पर ये 3 इंडिकेटर लाइट भी दी हुई रहती है। इनमें फंक्शन की कीबोर्ड के सबसे ऊपर F1 से लेकर F12 तक की कीज को कहा जाता है, जिनका कि हर प्रोग्राम में अलग अलग काम होता है। ठीक इसके नीचे वाली ये यहाँ से लेकर और यहाँ तक की इन कीज को टाइपिंग कीबोर्ड कहा जाता है, जिसे हम मेन कीबोर्ड भी कह सकते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा इन्हीं कीज का यूज होता है। इस भाग में अल्फ़ाबेटिक और न्यूमेरिक दोनों प्रकार की की पाई जाती है, इसलिए इस भाग को अल्फ़ा न्यूमेरिक की भी कहा जाता है। इन टाइपिंग कीज के दोनों तरफ कंट्रोल की दी गई है, जैसे शिफ्ट, कंट्रोल, विंडो, ऑल्टर। इन सभी की को कंट्रोल की कहा जाता है, जिनका यूज शॉर्टकट बनाने के लिए किया जाता है। और इसके बाद यहाँ इन कीज और इन एरो कीज को मिलाकर इस भाग को नेविगेशन की कहा जाता है।
और इस कीबोर्ड के सबसे राइट साइड में कुछ नंबर्स और सिंबल्स जैसे प्लस माइनस गुणा भाग वाले इस भाग को न्यूमेरिक की कहा जाता है, जिसका उपयोग नंबर टाइप करने और कैलकुलेटर की तरह किया जाता है। और अब हम एक एक बटन वाइज बिल्कुल शुरू से समझेंगे कि हर एक बटन का कंप्यूटर में क्या काम होता है। ESC कीबोर्ड का सबसे पहला बटन है ESC, जिसका मतलब होता है एस्केप। इस बटन का उपयोग किसी भी चालू प्रोग्राम से बाहर निकलने और फुल स्क्रीन मोड से बाहर निकलने के लिए किया जाता है। एग्जाम्पल आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, अभी स्क्रीन फुल स्क्रीन मोड पर है और जैसे ही एस्केप प्रेस करेंगे फुल स्क्रीन मोड से बाहर निकल जाएंगे। इसके बाद समझते हैं F1 से लेकर F12 तक की इन फंक्शन कीज को। दोस्तों आपको बता दूं कि फंक्शन की का काम हर प्रोग्राम में अलग अलग होता है, यानी इनका MS वर्ड में सबका अलग अलग काम होता है, टेली सॉफ्टवेयर में सबका अलग अलग काम होगा और अन्य किसी प्रोग्राम में फिर इनका काम अलग हो सकता है। यहाँ मैं आपको MS वर्ड और इंटरनेट ब्राउजिंग इन दोनों प्रोग्राम्स में फंक्शन की का यूज समझाने वाला हूँ, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके कि F1 से F12 तक की इन कीज का कंप्यूटर में क्या क्या यूज किया जाता है। सबसे पहले F1 की बात करें तो अधिकतर प्रोग्राम में इसका काम हेल्प एंड सपोर्ट सेंटर में जाने के लिए किया जाता है, जैसा कि MS वर्ड में और इंटरनेट ब्राउजिंग दोनों में आप देख पा रहे हो हेल्प सेंटर ओपन कर दिए हैं। उसके बाद F2 का यूज जनरली फाइल को रीनेम करने के लिए किया जाता है। एग्जाम्पल, फाइल को रीनेम करने के लिए फाइल को सिलेक्ट करके सिंपली F2 प्रेस करें, फिर आप कुछ भी नाम चेंज कर सकते हो। F3 की बात करें तो F3 का यूज ब्राउजिंग और वेबसाइट पर सर्च करने के लिए किया जाता है। उदाहरण के लिए जैसे ही मैंने F3 प्रेस किया तो यहाँ सर्च का ऑप्शन आने लगा है, तो इस तरह F3 की मदद से आप पेज पर कुछ भी सर्च करवा सकते हो। F4 का यूज, F4 की बात करें तो अल्टर बटन के साथ F4 को दबाने से चालू प्रोग्राम क्लोज किया जा सकता है, और अगर खाली स्क्रीन पर अल्टर प्लस F4 प्रेस किया जाएगा तो कंप्यूटर को शट डाउन भी किया जा सकता है। F5 की बात करें तो F5 स्क्रीन या ब्राउजर में रिफ्रेश करने के लिए यूज किया जाता है। जैसा कि आप देख पा रहे हो, जैसे जैसे मैं F5 बटन प्रेस करूंगा पेज रिलोड होता जाता है। F6 बटन की मदद से आप सीधा सर्च बार में चले जाते हैं, जहां आप डायरेक्ट सर्च करवा सकते हो। F7 बटन का यूज MS वर्ड में स्पेलिंग चेकिंग के लिए किया जाता है। जैसे यहाँ एक शब्द गलत दिखा रहा है, F7 दबाते ही यहाँ आपको सजेशन दिखाई देंगे जहाँ से आप चेंज कर सकते हो। F8 की MS वर्ड में बात करें तो F8 का MS वर्ड में टेक्स्ट को सिलेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है। यहाँ F8 को एक बार दबाने से सिलेक्शन स्टार्ट हो जाता है, 2 बार दबाने से पूरा शब्द सिलेक्ट होता है और 4 बार दबाने से पूरा पैराग्राफ सिलेक्ट हो जाता है। ठीक इसी तरह पूरे डॉक्यूमेंट्स को सिलेक्ट करने के लिए F8 को 5 बार दबाना पड़ता है। इस तरह F8 का यूज MS वर्ड में किया जाता है। F9 का यूज भी MS वर्ड में पेज को रिफ्रेश करने के लिए किया जाता है। F10 का MS वर्ड में उपयोग मेनू बार को एक्टिव करने और ओपन करने के लिए किया जाता है। उदाहरण के लिए यहाँ MS वर्ड को आसानी से एक्सेस किया जा सकता है और यहाँ किसी भी शॉर्टकट का यूज किया जा सकता है। F11 का यूज ब्राउजिंग और मीडिया यूजेज के समय स्क्रीन को फुल स्क्रीन मोड में करने के लिए किया जाता है और वापस F11 से ही नॉर्मल मोड में भी आया जा सकता है। सबसे लास्ट वाली फंक्शन की F12 का उपयोग फाइल को सेव एज अर्थात अपने चाहे गए फोल्डर में सेव करने के लिए किया जाता है। उदाहरण के लिए इस डॉक्यूमेंट्स को सेव करने के लिए F12 प्रेस करते हैं और आप इस फाइल को अपनी चाही गई जगह पर सेव कर सकते हो। तो दोस्तों ये तो हो गई बात फंक्शन की। अब हम जानेंगे मेन कीबोर्ड के बारे में, जिसमें ये वाला पूरा भाग आता है और सबसे ज़्यादा इसी भाग का उपयोग टाइपिंग में किया जाता है। दोस्तों टाइपिंग की वाला भाग कीबोर्ड का सबसे बड़ा भाग है और सबसे जरूरी भी है, क्योंकि अधिकतर कामों में इसी भाग का प्रयोग कर डाटा एंटर किया जाता है। इस वाले भाग में सबसे ऊपर यह वाली लाइन न्यूमेरिक डाटा एंटर करने के लिए यूज की जाती है
जैसे 1 2 3 4 या 5 टाइप करना हो तो डायरेक्ट इन बटनों को दबाया जा सकता है। और इन बटनों पर जो ये सिंबल्स बने हैं जैसे @ हैज परसेंटेज, अगर इनको यूज करना है तो इन बटनों को शिफ्ट के साथ दबाना पड़ता है। जैसे अगर डायरेक्ट में 2 को दबाऊं तो यहाँ 2 ही एंटर होंगे, जबकि शिफ्ट के साथ 2 दबाने पर यहाँ @ का सिंबल टाइप होगा। इसी तरह अगर शिफ्ट के साथ कोई भी बटन दबाओगे तो इनके ऊपर की साइड में बने सिंबल्स ही टाइप होंगे, नंबर टाइप नहीं होंगे। और इसी लाइन में एक और की है बैक स्पेस, जिसका उपयोग टेक्स्ट या डाटा को डिलीट करने के लिए किया जाता है। उदाहरण के लिए मुझे इस पैराग्राफ की इस लाइन के लास्ट में यहाँ से कुछ टेक्स्ट हटाना है तो कर्सर को यहाँ रखेंगे और अब जितनी बार बैक स्पेस दबाओगे उतने कैरेक्टर डिलीट होते जाएंगे। तो बेसिकली ये डिलीट करने के लिए है। उसके बाद आती है ये टैब की, जिसका प्रयोग तब किया जाता है जब 2 शब्दों या लाइनों के बीच में ज़्यादा स्पेस करना हो, तब टैब की का प्रयोग किया जाता है। और अगर स्पेस कम चाहिए तो नीचे वाले इस लंबे बटन इस स्पेस बार को दबाकर सिंगल स्पेस दिया जा सकता है। यानी सिंगल स्पेस के लिए स्पेस बार को दबाया जाता है और एक ही टाइम में मल्टीपल स्पेस के लिए टैब की का यूज किया जा सकता है। और अब आती है ए से लेकर जेड तक की अल्फाबेटिक की, जो कि बिल्कुल सिंपल है। अगर ए दबाओगे तो ए टाइप होगा और अगर जेड दबाओगे तो जेड ही टाइप होगा, लेकिन ये हमेशा लोअर केस में ही टाइप होंगे। अगर इनको अपर केस में टाइप करवाना है तो या तो शिफ्ट के साथ की प्रेस करोगे या फिर इस वाले बटन को प्रेस कर कैप्स लॉक को परमानेंटली ऑन कर सकते हो। इसको ऑन करते ही यहाँ एक इंडिकेटर लाइट जल जाती है। इसके ऑन करने के बाद जब भी आप कोई अल्फाबेटिक की प्रेस करोगे तो हमेशा अपर केस में ही टाइप होगी। और इसी तरह अगर सिंबल्स में से कोई ऊपर वाला टाइप करना है तो शिफ्ट के साथ की प्रेस करनी पड़ेगी और नीचे वाले सिंबल्स के लिए बिना शिफ्ट के की प्रेस की जा सकती है। एंटर की का यूज तब किया जाता है जब आपको नई लाइन में जाना हो। जैसे मैं यहाँ से आगे इस लाइन में टाइप करना चाहता हूँ तो एंटर बटन प्रेस करके आसानी से नई लाइन में जा सकता हूँ। ध्यान रहे एंटर बटन का ऑनलाइन ब्राउजिंग और ऑनलाइन एप्लीकेशन में सबमिट या ओके के रूप में भी यूज होता है, यानी वहाँ इसको प्रेस करने का मतलब सबमिट या ओके होगा। दोस्तों अब हम बात करेंगे इन कंट्रोल की, जो कि मेन कीबोर्ड के दोनों तरफ होती है, जैसे शिफ्ट, कंट्रोल, विंडो, अल्टर। दोस्तों ये कंट्रोल की कीबोर्ड के दोनों तरफ इसलिए होती है ताकि जब भी हम फास्ट टाइपिंग करें तो इन्हें दोनों हाथों से यूज किया जा सके और ज़्यादा आसानी से इनके साथ शॉर्टकट का यूज किया जा सके। दोस्तों ये कंट्रोल की काफ़ी इम्पोर्टेंट होती है क्योंकि हम इन 4-5 की का यूज करके अपना काफ़ी सारा समय बचा सकते हैं। उदाहरण है Ctrl+A, इसकी मदद से हम पूरे पेज को एक साथ सिलेक्ट कर सकते हैं। दूसरा उदाहरण है Ctrl+C, इसके द्वारा हम सिलेक्ट किए गए डाटा को कॉपी कर सकते हैं। Ctrl+X, इसकी मदद से हम सिलेक्ट डाटा को कट कर सकते हैं और फिर कॉपी या कट किए गए डाटा को Ctrl+V के द्वारा कहीं पर भी पेस्ट किया जा सकता है। इसी तरह Window+L का यूज करके डेस्कटॉप या पीसी को लॉक किया जा सकता है और Alt+F4 का यूज करके किसी भी प्रोग्राम को क्लोज किया जा सकता है। दोस्तों ये कुछ उदाहरण मात्र मैंने बताए हैं, इनके अलावा बहुत से शॉर्टकट इन्हीं कंट्रोल की मदद से बनाए जाते हैं, जिनके बारे में मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल आपको सिर्फ इनका यूज समझना है। तो फ्रेंड्स इस तरह हमारा ये वाला भाग कंप्लीट हो चुका है। अब हम इस वाले भाग के बारे में बात करेंगे जिसको नेविगेशन की कहा जाता है। दोस्तों नेविगेशन की को समझने के लिए हम MS वर्ड में पैराग्राफ ले लेते हैं। तो हमने ये पैराग्राफ ले लिए यहाँ पर और इस पैराग्राफ की मदद से हम सबसे पहले इन चारों बटनों को समझेंगे। इनमें से होम बटन का उपयोग किसी भी लाइन के शुरू में आने के लिए किया जाता है। जैसे अब कर्सर यहाँ है और होम प्रेस करते ही कर्सर लाइन के शुरू में आ गया है। और इसका बिल्कुल उल्टा एंड बटन का यूज है। जैसे अब एंड बटन को प्रेस करते ही कर्सर लाइन के अंत में चला गया है। और लगभग इसी तरह पेज अप को प्रेस करने पर कर्सर पेज के सबसे ऊपर आ जाता है और पेज डाउन को प्रेस करने पर कर्सर पेज के
लास्ट पॉइंट पर चला जाता है। मतलब अगर लाइन के शुरू में आना है तो होम और लाइन के अंत में जाना है तो एंड बटन का यूज किया जाता है। ठीक इसी तरह पेज के शुरू में आने के लिए पेज अप और पेज के लास्ट में जाने के लिए पेज डाउन का यूज किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट की है इंसर्ट की, जिसका यूज मुख्यतः कोडिंग में लिखे हुए कोड को ओवरराइट करने के लिए किया जाता है, जिसमें जैसे जैसे आप नया कोड टाइप करोगे वैसे वैसे पिछला कोड ओवरराइट होता जाता है। अब डिलीट की, जिसका यूज सिंपली किसी भी टेक्स्ट या डॉक्यूमेंट्स को डिलीट करने के लिए किया जाता है। जैसे ये एक पैराग्राफ है, इसको सिलेक्ट किया और हमने डिलीट की प्रेस किया तो सिलेक्ट टेक्स्ट डिलीट हो चुका है। ठीक इसी तरह डेस्कटॉप पर इस फोल्डर को सिलेक्ट किया और डिलीट बटन प्रेस किया तो आप देख सकते हो फोल्डर डिलीट हो चुका है। दोस्तों आपको ये भी ध्यान रहे कि टेक्स्ट को डिलीट करने के लिए एक अन्य की बैक स्पेस का भी यूज किया जाता है, मगर दोनों में अंतर यह है कि जब बैक स्पेस का यूज किया जाता है तो कर्सर के बाएं भाग वाला डाटा डिलीट होगा, जबकि डिलीट यूज करने पर कर्सर के दाएं भाग वाला डाटा डिलीट होता है। इन नीचे वाली इन 4 एरो की का यूज किसी भी प्रोग्राम या डॉक्यूमेंट्स में कर्सर को इन एरो के अनुसार ऊपर नीचे या दाएं बाएं करने के लिए किया जाता है। अगली स्क्रीन है प्रिंट स्क्रीन, जिसका यूज मोबाइल की तरह कंप्यूटर की स्क्रीन का स्क्रीनशॉट लेने के लिए किया जाता है। इस की को प्रेस करने के बाद स्क्रीन का स्क्रीनशॉट आ जाता है, मगर इसको यूज करने के लिए इस की को प्रेस करने के बाद किसी भी डॉक्यूमेंट्स में Ctrl+V करके इस स्क्रीनशॉट को पेस्ट किया जा सकता है। ब्रेक पेज की, इसका यूज किसी प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर में किया जाता है, जनरली इसका यूज नहीं होता है। और इन नेविगेशन की को माउस की तरह यूज करने के लिए ये वाला एक बटन स्क्रॉल लॉक दिया गया है, जिसको ऑन करने पर ये वाली इंडिकेटर लाइट ऑन हो जाती है। अब इसके बाद ये नेविगेशन एरो की एक माउस की तरह कर्सर को दाएं बाएं ऊपर नीचे ले जाने के लिए काम आती है। और अब आता है कीबोर्ड का सबसे लास्ट वाला भाग, जिसे हम न्यूमेरिक कीबोर्ड भी कहते हैं। इसका यूज करने के लिए सबसे पहले इस वाली की को प्रेस करके नंबर लॉक को ऑन करना पड़ता है। नंबर लॉक को प्रेस करने के बाद यहाँ भी एक इंडिकेटर लाइट जल जाती है, मतलब अब इसका यूज किया जा सकता है। मुख्यतः इस भाग का यूज कैलकुलेटर की तरह जोड़ बाकी गुणा भाग के लिए किया जाता है। इसमें नंबर के अलावा प्लस माइनस गुणा भाग के बटन भी दिए गए हैं ताकि कैलकुलेशन को और आसान किया जा सके। और साथ में यहाँ भी न्यूमेरिक डेटा एंटर करने के लिए एक एक्स्ट्रा एंटर बटन दिया गया है ताकि और आसानी से इस वाले कीबोर्ड का यूज किया जा सके। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको कीबोर्ड के बारे में लगभग सभी जानकारी बता दी है। हर एक बटन और सिंबल्स के बारे में मैंने आपको डिटेल में जानकारी दी है। कीबोर्ड से संबंधित सभी पहलुओं के बारे में मैंने आपको इस वीडियो में बताया है ताकि कीबोर्ड का एक ओवरऑल नॉलेज आपको हो सके। तो दोस्तों ये जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, और अगर कंप्यूटर से संबंधित इसी तरह की जानकारी चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों, जल्द मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।